चलो ये हमारी GLI को साउंड प्रॉब्लम है, ये अभी हम ठीक करेंगे और आपको दिखाएंगे इसको क्या है। BLE हेडर लगा हुआ है इसको सेट करने के लिए, अभी ये खोल रहा है। ये माशाल्लाह हमने टैपट बना लिए, आप देख सकते हैं, और VIP हो गया टैपट हमारे। अभी ये गाड़ी खुली पड़ी है और अभी हम इसको फिट करेंगे इंशाल्लाह और आपको दिखाएंगे कि ये कैसे होगा, इसका साउंड होगा इंशाल्लाह। जैसे नई गाड़ी होती है ऐसे साउंड होगा इसका। कोई मसला बस चल पा बेल्ट होने का। ये माशाल्लाह हमारे टैपट हो गए गाड़ी का। ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं हमारी जो गाड़ी है माशाल्लाह ओके हो गया, साउंड भी मज़ेदार हो गया गाड़ी का। अभी 5 मिनट चलेगी तो और आवाज़ जो है इसकी खामोश हो जाए। ये माशाल्लाह हमारी गाड़ी का साउंड माशाल्लाह बेहतरीन हो गया। अभी कवर लगाएगा अली हैदर। ये आप देख सकते हैं बेहतरीन साउंड है गाड़ी स्टार्ट करी। हल्की रेस दे इधर आके, तू एक बार रेस दे के छड़ दे। फिर दे। जालियां शालियां दे विच है, जालियां है सलंसर वाली विच दे रहे साफ आ।